आज हमारे यहाँ पे 1000 वाट का मशीन आया था जिसमें आवाज़ का प्रॉब्लम था, साउंड में एकदम दिक्कत होता था। तो साउंड सही करने के लिए हम लोग ने पूरा मशीन खोल लिया और क्या प्रॉब्लम था उसको देखने के लिए डायोड और रजिस्टर और कैपेसिटर ये सब को मल्टीमीटर से चेक कर रहे हैं। जो डिजिटल मल्टीमीटर है उससे चेक कर रहे हैं हम लोग। उसके बाद में प्रॉब्लम ढूंढने के लिए हम लोग सोल्डिंग से सब कुछ निकाल के उसके बाद में फिर से सोल्डिंग करके सब कुछ चेक किया है और उसको फिर से सही करके